आज मैं सुबह सुबह उठ के देखता हूँ तो मेरा स्ट्रीट डॉग बहुत ज्यादा बीमार पड़ा होता है। लगता है किसी ने इसको कुछ मिलाकर खिला दिया है खाने में। मालिक प्लीज मुझे बचा लो, मैं मरना नहीं चाहता। रुक जा टॉमी, मैं तेरे लिए कुछ लाता हूँ। मैं जल्दी से अपनी गाड़ी उठाता हूँ और मार्केट की तरफ निकल जाता हूँ अपने टॉमी के लिए दवाइयाँ लेने। और दवाइयाँ लेने के बाद मैं अपनी घर की तरफ चला जाता हूँ। और मैं जैसे ही घर पर पहुँचता हूँ तो मेरा डॉग मुझे छोड़कर जा चुका था और मुझे बहुत बुरा लगता है। भाई लोग, मेरे पड़ोसियों में बिल्कुल भी हिम्मत नहीं है स्ट्रीट डॉग पालने की और दूसरे के डॉग्स को मारते हैं। भगवान तो देख रहा है इन सभी को, अगले जन्म में इनको भी कुत्ता ही बनाएगा। वैसे अगर आप भी किसी भी एनिमल को प्यार करते हो तो कमेंट में ये वाला इमोजी कमेंट कर देना और इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना मेरे भाई।